सर्दी के बढ़ते ही खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम और सीने की जकड़न जैसी बीमारियां भी बढ़ जाती हैं। ऐसे में बाज़ार से मिलने वाली अद्वियात ना सिर्फ हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम करती हैं, वहीं कुछ ख़ास अफ़ाक़ा भी नहीं देती। आज मैं आपके साथ ऐसे कहवे की रेसिपी शेयर करूंगी जो हमारे बुज़ुर्गों का आज़मूदा और बहुत मुफीद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू नूर फ्लेवर फ्यूजन। वीवर्स, रेसिपी की तरफ बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। यही वो सपोर्ट है जो आप मेरी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कहवा बनाना। मैंने 2 कप भर के पानी का ले लिया है। इसमें जो चीज़ें डलेंगी वो मैं आपको 1 बाय 1 बताती हूँ। 1 अदद मैंने बड़ी इलायची ली है, 3 अदद मैंने सब्ज़ इलायची ली है, 3 अदद मैंने लौंग लिए हैं, 1 दालचीनी का टुकड़ा मैंने लिया है, 5 से 6 अदद मैंने काली मिर्ची ली हैं, अदरक का 1 टुकड़ा मैंने लिया है, 1 जवा मैंने इसमें लहसुन का शामिल किया है। ये तमाम चीज़ें जो कि हमारे गरम मसाला में मौजूद होती हैं और हमारे किचन में हर वक्त मौजूद रहती हैं, इन चीज़ों से हमने कहवा बनाना है। साथ ही हमने गुड़ इसमें शामिल करना है। गुड़ से हम ये कहवा बनाएंगे। ये एक सिरप नुमा कहवा बनेगा। अच्छे तरीके से हमने इस कहवे को बनाना है। 1 कप या हाफ कप के करीब रह जाए तो फिर हमने इसको अपने पीने के लिए इस्तेमाल करना है। इसी कहवे की हम भाप भी ले सकते हैं। भाप लेने से हमारे सीने की जकड़न वो भी कम होगी, हमारा बलगम दूर होगा, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी अफाके में आ जाएगी। ये देखें व्यूवर्स, हमारा कहवा बन के तैयार हो चुका है। इसमें मैंने काली पत्ती कुछ भी शामिल नहीं किया, सिर्फ इन ही अज्जा का अर्क। ये देखें, ये कलर भी कहवे का बन चुका है। अब हम इसको अपने पीने के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये देखें, मैंने इसको कप में डाल लिया है। रात को सोने से कबल आप अपने बच्चों को दें, बुज़ुर्गों को दें। आपको खुद खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम की शिकायत हो रही है तो आप खुद इसको इस्तेमाल करें, बहुत अफाका देगी। ये बुज़ुर्गों का आज़मूदा नुस्खा है, इसको आप इस्तेमाल करें। आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, बलगम जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो आपने हमारी वीडियो को लाइक करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।